मौसम चेंज होते ही यानी कि सर्दियां आते ही सर्दी जुकाम या फिर खांसी शुरू हो जाते हैं, बच्चे हो या बड़े। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम मसालेदार चाय बनाएंगे। इसे आप काढ़ा भी कह सकते हैं। तो काढ़ा बच्चों पीना पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए इस चाय को हम कुछ नया तरीका से बनाए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक पैन में 2 कप पानी डाल दिया है। ये चाय हम 2 कप बना रहे हैं, तो इसीलिए 2 कप पानी डाले हैं। इस पानी को उबलने के लिए रख देते हैं। यहाँ पे 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है। 20 से 25 तुलसी के पत्तियां ली हैं। ये तुलसी के पत्तियां बिल्कुल फ्रेश है। इसे हम अच्छे से धो लेंगे, आगे पीछे इस तरीके से साफ करते हुए, क्योंकि तुलसी के पत्तियां में बहुत सारे मिट्टियां लगी हुई होती है। तो ये देखिए, हमने तुलसी के पत्ते को हमने धो लिया है। अब इसे रफली काट लेंगे। तुलसी के पत्तों को हम इसलिए काट रहे हैं ताकि इसे कूटने में आसानी होगा, जल्दी से कूट जाएगा। इसी तरीके से हम अदरक को भी बारीक पीस में काट लेंगे ताकि कूटने में आसानी होगी, और इसे बहुत ही बारीक कूट लेंगे। तो फ्रेंड, इस चाय को बच्चे भी पीना पसंद करेंगे। अगर हम काढ़ा बनाते हैं तो बड़े भी पीना पसंद नहीं करते हैं, तो बच्चे तो बिल्कुल भी नहीं पीते हैं। आप इस तरीके से अगर चाय बनाएंगे तो इस चाय को पीने से सर्दी जुकाम एकदम से छूमंतर हो जाती है, यानी कि ठीक हो जाती है। आपको दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस चाय को आप सुबह शाम या फिर दोपहर में भी पी सकते हैं। तो ये देखिए, हमने तुलसी को बहुत ही बारीक कूट लिया है। इसी तरीके से अदरक को भी कूट लेंगे, बहुत ही बारीक कूटेंगे ताकि इसका फ्लेवर हमारे चाय के अंदर बहुत ही अच्छे से आ जाए। तो अच्छे से ये हमने कूट लिया है। इसे हम गर्म पानी में डाल देंगे, जो पानी हमने उबलने के लिए रखा है। आप चाहे तो इसे ओखल में भी कूट सकते हैं। बहुत ही बारीक कूट के तैयार है। तो फ्रेंड, इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें हम गुड़ डालेंगे। गुड़ वाली चाय बनाना थोड़ी सी रिस्की होती है, तो एंड तक देखिएगा, नहीं तो आपकी चाय फट भी सकती है। तो ये हमने इसमें डाल दिया है। फ्लेम को मीडियम करके इसे उबलने के लिए रख देते हैं। तब तक आगे के तैयारी कर लेंगे। इसे एक बार मिक्स कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे उबलने के लिए छोड़ देंगे। अब यहाँ पे इसी चॉपिंग बोर्ड पे यहाँ पे अदरक और तुलसी का रस लगा हुआ है। तो यहाँ पे हमने 8 से 10 लौंग, 2 हरी इलायची और 1 छोटी चम्मच काली मिर्च ली है। ये सिर्फ 2 कप चाय बनाने के लिए हमने यूज किया है। अगर आप ज्यादा मात्रा में चाय बना रहे हैं तो मसाले आप ज्यादा बढ़ा सकते हैं। और इसे भी अच्छे से कूटेंगे बहुत ही बारीक, तभी हमारे चाय में इसका फ्लेवर आ सकता है। बहुत ही बारीक इसे कूट लेंगे। तो ये देखिए, इसे भी हमने बारीक कूट लिया है। और इलायची को भी अच्छे से कूट लेंगे ताकि इलायची का जो अंदर का दाना है वो भी अच्छे से क्रश हो जाए। और इसे भी उबलते हुए पानी में डाल देंगे और इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। लगभग 5 से 7 मिनट तक इसे उबलने देंगे ताकि इसका पूरा फ्लेवर हमारे चाय में आ जाए। इसे आप ऐसे भी पी सकते हैं, जैसे कि इसमें नमक डाल के। यहाँ पे मैं गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या ज्यादा। अब इन सबको अच्छे से 5 से 7 मिनट तक उबलने देंगे। और ये 2 कप है, तो इसे हम लगभग 1/4 ही रखेंगे। अब इसमें चाय पत्ती भी डाल देते हैं। तो 1.5 चम्मच चाय पत्ती हमने डाला है। काढ़ा जैसे बना रहे हैं जुकाम के लिए, तो चाय पत्ती भी थोड़ा सा डार्क डालेंगे। तो इसीलिए 1.5 चम्मच हमने चाय पत्ती डाला है और इसे अच्छे से उबलने देंगे। इसी टाइम जितना भी जलाना है आपको चाय, उतना जला सकते हैं। दूध डालने के बाद ना जलाएं, नहीं तो दूध फट जाएंगे, क्योंकि हमने गुड़ भी डाल दिया है इसी टाइम में। 2 कप बनाना है तो उसके हिसाब से आप जला लें। तो मैं यहाँ पे अच्छे से जलाने के बाद ही इसमें 2 कप दूध डाली हूँ। बस अब इसको 1 से 2 उबाल आने देंगे। दूध डालने के बाद ज्यादा नहीं उबालेंगे, नहीं तो दूध फट जाते हैं। बस यही एक ट्रिक है।
गुड़ डालने के बाद दूध जब हम डालेंगे तो ज़्यादा नहीं उबालेंगे, नहीं तो ये दूध फट जाते हैं, तो पूरा मेहनत हमारा बेकार चला जाता है, टेस्ट भी खराब हो जाता है। अब देखिए एक उबाल आ गया है। अब इसे हम छान लेंगे। इसे आप अपने बच्चे को भी पिला सकते हैं, इससे सर्दी जुकाम ठीक हो जाते हैं। तो फ्रेंड, आपको ये वीडियो कैसी लगी? थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।